तो मिस्टर संजय जी, मैंने आज आपके लिए बड़े प्यार से एक शायरी बनाया हूँ। तो चलिए संजय जी, देर न करते हुए शायरी स्टेटस को शुरू करता हूँ कि मोहब्बत को जब खुदा मानते हैं लोग, तो प्यार करने वालों को बुरा क्यों मानते। कि मोहब्बत को जब खुदा मानते हैं तो प्यार को बुरा क्यों मानते। जब जमाना ही पत्थर है, कि जब जमाना ही पत्थर है तो फिर पत्थर से लोग दुआ क्यों मांगते। पत्थर से लोग फिर दुआ क्यों मांगते हैं।